हे गाइस, वेलकम और वेलकम बैक टू माय चैनल लेसन्स बाय कनिका। और आज के वीडियो में मैं कफ सिरप की बात करने जा रही हूँ बिकॉज जो मेरे सब्सक्राइबर है, जो इंस्टाग्राम पे फॉलोवर्स हैं, उन सभी को पता है कि पिछले 5-6 दिनों से मेरे गले में बिल्कुल भी आवाज नहीं निकल रही थी, कोई भी वीडियो शूट नहीं कर पा रही थी मैं, और इवन मेरे लिए बोलना भी मुश्किल हो गया था। तो आज की वीडियो में एक अमेजिंग कफ सिरप की बात कर रही हूँ मैं, जो कि बहुत इफेक्टिव है, जो कि मुझे काम आया। तो मैंने सोचा कि मैं अपने सब्सक्राइबर के साथ क्यों ना शेयर करूं, आपको भी इसका जरूर इफेक्ट मिलेगा। और दूसरी अमेजिंग थिंग जो आज की वीडियो में होने जा रही है कि मैं जो पिछले लास्ट वीडियोस जो मैंने डाली है उसमें मुझे बहुत अच्छे अच्छे कमेंट मिले, और जो मैं अपने टॉप 3 सब्सक्राइबर्स के नाम जो है इस वीडियो के एंड में लेने जा रही हूँ। तो इस वीडियो के एंड में नाम जानने के लिए जरूर इस वीडियो को एंड तक देखें कि मैं अपने किन सब्सक्राइबर्स के नाम लेती हूँ। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज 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 सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड लाइक माय वीडियो। और लेट्स स्टार्ट द वीडियो नाउ। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं अपने पिछले लास्ट 4-5 डेज की आवाज की कुछ क्लिपिंग्स आपको दिखाना चाहती हूँ, सो दैट कि आपको पता चले कि मैं किस पेन से गुजर रही थी। It's paining a lot. I'm having lots of medicine. I have tried every kind of a cough syrup, so many home remedies, but I guess कि डॉक्टर इज सेइंग कि वायरल इन्फेक्शन बहुत हो चुका है, कि आपको बहुत टाइम लगेगा, और मुझसे बात भी नहीं हो पा रही इस टाइम पर, और मेरी आवाज भी नहीं निकल पा रही है। It's a day 4. I'm still suffering from my throat pain and cough, and these kind of a medicine I'm having regularly, but that is not effective. This is still tasty so much. जो मैंने कफ सिरप में ले रही हूँ बहुत दिनों से, ये इंडिया का बहुत फेमस ब्रांड है कफ सिरप, तो आप देख सकते हो, बट मुझे कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा इसका। खांस के मुझे फीवर भी हो गया है, और आज तो मेरे गले की आवाज बिल्कुल ही खत्म हो चुकी है। अगर आप देखोगे मेरे गले की आवाज बिल्कुल ही खत्म हो चुकी है। गाइस, ये सब आजकल के पोल्यूटेड वेदर की वजह से हो रहा है। अभी रिसेंटली मैंने एक वीडियो भी अपलोड किया है, जिसमें आप अगर घर से बाहर निकलते हैं तो आप एयर मास्क लगा के निकलो, सो दैट आपको जो डस्ट पार्टिकल्स और जो उसमें से इन्फेक्शन एंड कफ हो रहा है वो ना हो। मेरा तो बहुत बुरा हाल हो रखा है। हाय, इट्स बिन 5 days एंड आप देख सकते हो कि मेरे आवाज की बैंड बजी पड़ी है, और आई कांट इवन टॉक प्रॉपरली, एंड कोई वीडियो शूट नहीं हो रही, कुछ नहीं हो रही, गले की बैंड बजी पड़ी है। इट्स डे 6 एंड गले की बैंड बजी पड़ी है, कोई आवाज नहीं निकल रही मेरी, और खांसी भी बहुत ज्यादा है। तो अभी तक तो कोई मेडिसिन काम नहीं कर रही। लेट्स सी आगे क्या होता है, लेट्स सी आगे क्या काम आता है। यस, यू आर राइट। आपने देखा कि पिछले 5-6 दिनों से मेरे गले से बिल्कुल भी आवाज नहीं निकल रही थी, आज तो बहुत अच्छी आवाज निकल रही है। और रेनी सीजन हो रहा है, रेनी सीजन में हमें कफ लग ही जाती है, बिकॉज वेदर चेंज हो रहा है, तो कफ का लगना तो लाजमी है, और कुछ लोगों को तो बहुत ज्यादा कफ, कोल्ड एंड कफ हो जाता है। एंड मैंने इस आई डोंट वांट, मुझे नहीं पता था कि मैं इस टॉपिक पे भी अपने चैनल पे कोई वीडियो अपलोड करूंगी, बट जब मैंने कफ सिरप्स के बारे में मतलब स्टडी करा, और मैं बहुत सारे कफ सिरप्स को ट्राई करा, तो मैंने देखा कि कफ सिरप्स में एक चीज कॉमन है, दैट इज अल्कोहल। हम लोग क्या करते हैं कि कफ सिरप पीते हैं, हमें खांसी तंग कर रही है, हमारे गले में पेन हो रहा है, या हमें प्रॉब्लम दे रही है, तो हम लोग क्या करते हैं, कफ सिरप पीते हैं, और कफ सिरप पीते ही उसके अल्कोहल, उसमें नशा होता है, तो हमें एक नींद और एक लेजीनेस सी आ जाती है, और नींद आ जाती है तो हम कुछ देर के लिए अपनी कफ को, अपनी खांसी को भूल जाते हैं।
तो वो कोई परमानेंट इलाज नहीं है, उसमें कोई भी सोल्यूशन नहीं है, वो आपको एक नींद एक नशा दे रहा है। और मैंने बहुत सारे कफ सिरप्स लिए और मैंने मोस्टली जो कफ सिरप्स थे उसमें अल्कोहल था ही था, मतलब ऐसा कोई भी कफ सिरप मुझे मार्केट में नहीं मिला जिसमें अल्कोहल नहीं था। बिकॉज एज अ वर्किंग पर्सन अगर मैं दिन में भी 4-5 बारी अपने खांसी को रोकने के लिए कफ सिरप ले रही हूँ तो उससे मुझे एक लेजीनेस सी आ रही थी और उस लेजीनेस के कारण मैं काम नहीं कर पा रही थी, एक्टिव नहीं हो पा रही थी। तो एट लास्ट थैंक्स टू एलवीबी केसर कफ सिरप, मैं आपको इसको कैमरा से जूम करके दिखाती हूँ। एलवीबी केसर कफ सिरप ये बहुत इफेक्टिव है। लास्ट में मुझे ये मिला और इसको आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं और ये एलवीबी के इंस्टाग्राम पेज से भी आप ऑर्डर कर सकते हैं और उनकी वेबसाइट से भी ऑर्डर कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके लिंक जरूर डाल दूंगी। और ये कफ सिरप सच में बहुत इफेक्टिव रहा और बेस्ट पार्ट ऑफ दिस कफ सिरप की इसमें 0 अल्कोहल है, मतलब टोटली हर्बल है ये और इसमें किसी भी तरह का कोई अल्कोहल नहीं है। तो मैं आपको इसके जल्दी से जल्दी आपको इसकी कंपोजिशन दिखा देती हूँ कि इसमें कंपोजिशन क्या है। मतलब ये मेरे को कफ सिरप बहुत सच में पसंद आया, इसका टेस्ट बहुत अमेजिंग है, बाकी कफ सिरप की तरह कड़वा टेस्ट नहीं है। और इसके अब अगर आप इंग्रेडिएंट से इसकी कंपोजिशन की बात करते हैं तो इसमें वचा, तुलसी, कंतकारी, हरदरा, लवंग, रसना, दालचीनी, मेंथोल, कपूर, शुगर, मतलब आप कोई भी कफ सिरप आपको कोई केमिकल इसकी कंपोजिशन नहीं मिलेगी, कोई अल्कोहल नहीं मिलेगा इसके अंदर। और इसको पीने के बाद आपको कोई नशा, किसी तरह की कोई लेजीनेस, कोई नींद नहीं रहती। तो मुझे तो इस कफ सिरप ने बहुत इफेक्ट करा है। हर्बल, टोटली हर्बल है और मैं इसका कॉस्ट भी बता देती हूँ। जस्ट 85 रुपीज का इसका कॉस्ट है और इसको हर एज के लोग लाइक बच्चे बड़े सभी को ले सकते हैं। बिकॉज अल्कोहल अगर आप बच्चों को कफ सिरप इस मौसम में इजीली हो जाता है और अगर कोई छोटा बच्चा है आप उसको अल्कोहल एक मेडिसिन दे रहे हैं जिसके अंदर अल्कोहल है, आई डोंट थिंक सो कि बच्चे को हमें वो मेडिसिन देनी चाहिए। तो इसको हर एज के लोग ले सकते हैं, बच्चे बड़े बूढ़े सभी लोग के एज ले सकते हैं। और इसकी डोसेज भी मैं आपको बता देती हूँ, ये दिन में 2 से 3 बार ही आप 1-1 स्पून ले सकते हैं, डिपेंड्स ऑन योर कफ सिरप। या आपको जब भी कफ लगे तो आप 1 स्पून ले लीजिए, आपको इमीडिएट इंस्टेंट रिलीफ मिलता है। और ये इसका पूरी इसकी डिटेल्स है इसके अंदर, एलवीबी केसर कफ सिरप। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा कफ सिरप, टोटली हर्बल है, इसमें 100% हर्बल है, ऑल काइंड ऑफ अ कॉफ है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो आई थिंक कि मुझे अपने सब्सक्राइबर के साथ ये जरूर शेयर करना चाहिए। अगर आपको भी बारिश के मौसम में कुछ खांसी की प्रॉब्लम हो गई है या आपको होती है, या आप इसको वैसे भी ऑर्डर करके अपने घर पे रख सकते हैं फॉर अ सेफर साइड की कभी आपको खांसी तो एक आम नॉर्मल सी बीमारी है जो हमें होती रहती है, तो आप उसके लिए आप इसको अपने घर पे स्टोर करके अपने मेडिकल बॉक्स में रख सकते हैं एलवीबी केसर हर्बल कफ सिरप को, जो कि आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी डिटेल दे सकते हो। अब लेट्स कम्स टू द एक्साइटिंग पार्ट कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्ट में बोला था कि इस वीडियो के एंड में मैं अपने 3 सब्सक्राइबर्स के नाम लेने जा रही हूँ जिन्होंने मेरी लास्ट वीडियोस में कमेंट किया था। तो अब उन 3 जो सब्सक्राइबर्स हैं मेरे, फर्स्ट नेम इज हेमनिशा। हेमनिशा ये लड़की है गुजरात से आई गेस, और मैं इसको शी इज वन ऑफ द वेरी फर्स्ट, मतलब कह सकते हैं कि फर्स्ट 100 मेरे इंस्टाग्राम फॉलोवर्स में भी थी। इंस्टाग्राम फॉलोवर्स में मतलब हर पोस्ट पे मेरे लाइक और कमेंट इस लड़की ने करा है। और जैसे ही इनको मैंने अपने इंस्टाग्राम फॉलोवर्स को बताया कि मैंने अपना यूट्यूब चैनल भी स्टार्ट कर दिया है और उनको सब्सक्राइब करने के लिए कहा, तो शी वॉज द वन जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करा और मेरी हर वीडियो में मुझे सपोर्ट करा। थैंक यू हिमशिखा, थैंक यू सो मच फॉर योर सपोर्ट। एंड नेक्स्ट जो मैं अपने सब्सक्राइबर का नाम लेने वाली हूँ दैट इज ब्यूटी सीक्रेट बाय पायल। गाइस शी इज अमेजिंग, उसके जो होम रेमेडीज हैं और जो उनके ब्यूटी सीक्रेट्स हैं वो बहुत अच्छे हैं, मैं खुद उनको फॉलो करती हूँ, तो आप प्लीज आप भी उनको फॉलो कीजिए। एंड थर्ड वन इज रोशन सिंह। थैंक यू माई सब्सक्राइबर फॉर सपोर्टिंग मी, आई रियली नीड योर सपोर्ट एंड प्लीज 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 अगर आपने भी मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल, लाइक माई वीडियो, शेयर माई वीडियो एज मच एज यू कैन। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय, टेक केयर।